الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. ہمارے معاشرے میں سود اس قدر پھیل چکا ہے کہ ہمارا ہر دوسرا شخص کسی نہ کسی طرح سود میں ملوث ہے، اور پھر ہم اس میں نہ صرف ملوث ہو چکے ہیں بلکہ کسی نہ کسی طرح اس کے ساتھ تعاون کرنے کو یا سود کھانے کو کہیں ہم مجبوری کہہ کے جائز قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور کہیں ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اپنا کام کر رہے ہیں، ہمارا اس کے ساتھ تعاون جو ہے وہ اس کے ساتھ تعاون نہیں ہے بلکہ ہم اپنی محنت کر کے اس کی کمائی لے رہے ہیں. جیسے یہ لوگ بینکوں میں کام کرتے ہیں، اب ان کی جاب کا کیا حکم ہے؟ بینک میں کام کرنے والا وہ بینک کے دروازے پہ کھڑا ہوا سیکیورٹی گارڈ ہے یا اس کا مینیجر ہے یا اس کے تحت کام کرنے والا کوئی بھی جو ان کا پروفیشنل ہے، اس کی جاب کا کیا حکم ہوگا؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سب کچھ بینک کا جو اصل کام ہے اس میں تعاون ہے. بینک کا اصل کام سود لینا ہے، سود پہ آپ کو پیسے دینے ہیں، آپ سے پیسے لینے ہیں، وہ سود پہ لینے ہیں، اس کا کاروبار ہی سود کا ہے. تو اس کے ساتھ آپ کی جو اس قسم کی ڈیلنگ ہے جس میں آپ اس کے کام میں تعاون کر رہے ہیں، یہ ساری کی ساری ناجائز ہوگی اور سود میں آپ کا تعاون ہوگا. اس کی بنیاد پہ آپ اگر کچھ ارن کرتے ہیں، کچھ اس سے کماتے ہیں، تو وہ بھی ناجائز اور حرام ہوگا. اب کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم بینک میں گئے ہیں، ایک سیکیورٹی گارڈ ہے، وہ دروازے پہ کھڑا اپنی ڈیوٹی کر رہا ہے، یا وہاں جا کے ہم نے اپنی محنت کی ہے، کچھ لکھا ہے، کوئی کام کیا ہے اور اس کی ہم نے پے لی ہے، تو یہ حرام کیسے ہو سکتی ہے؟ ایک تو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یہ فرمایا ہے کہ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. اللہ رب العزت نے مومنوں کو یہ حکم دیا ہے کہ تم ایک دوسرے کے ساتھ نیکی اور تقوی کے کاموں پہ تعاون کرو. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، گناہ اور زیادتی کے کاموں میں تعاون نہیں کرنا ایک دوسرے کے ساتھ. تو یہ جو سود کا کام ہے، یہ گناہ کا کام ہے، اثم ہے، اللہ کی نافرمانی ہے، گناہ ہے، اس پہ تعاون فری میں بھی نہیں بنتا. آپ فری میں کسی کے ساتھ تعاون کر دیں سودی معاملے پہ، وہ بھی ناجائز ہوگا. اور جب آپ اس پہ ارن کریں گے، ظاہر ہے جو تعاون آپ کا ناجائز ہے اس سے آپ کی ارننگ بھی ناجائز ہے. اور اس سے بھی زیادہ واضح ایک حدیث جو صحیح مسلم میں موجود ہے، سنن ابن ماجہ میں موجود ہے، جامع الترمذی میں موجود ہے، مسند احمد میں موجود ہے، بڑے واضح الفاظ ہیں اس کے، کہ جس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ سود کے ساتھ کسی قسم کا تعاون جو ہے وہ ناجائز ٹھہرے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، یہ صحیح مسلم کی 1598 نمبر حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں کہ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدیہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے والے پہ لعنت کی، وموکلہ سود کھلانے والے پہ لعنت کی، وکاتبہ سود لکھنے والے پہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی، وشاہدیہ سودی معاملات پہ گواہ بننے والے جو شخص ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر بھی لعنت کی ہے. اب سود کھانے والا اور کھلانے والا، ان دونوں پہ لعنت سمجھ آتی ہے. ایک آدمی نے سود پہ پیسے لیے ہیں، دوسرے نے سود پہ دیے ہیں، یہ دونوں لعنتی ہیں، یہ بات تو سمجھ آتی ہے. لیکن جو دوسرے دو شخص جن پہ اللہ کے پیغمبر نے لعنت کی ہے، وہ ہیں ایک سود کو لکھنے والا اور ایک ہے شاہدی ہی اس پہ گواہ بننے والے. دونوں شخص عموماً دو گواہ بنائے جاتے ہیں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہدی ہی کا لفظ استعمال کیا کہ سود پہ بننے والے دونوں گواہ جو ہیں وہ بھی ملعون ہیں.
अब ये देखिए कि उस मामले में जहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लानत कर रहे हैं, उस मामले में कातिब का कितना हाथ है, लिखने वाले का कितना तआमुन है उनके साथ। उसने कोई तय नहीं किया, किसी से सूद लेना नहीं, उसने देना नहीं, जस्ट दो आदमी आपस में मामला कर रहे थे सूद का, एक दूसरे को सूद पे कुछ चीज़ ले दे रहे थे, तो उस आदमी ने पकड़ के बैठ के लिख दिया बस। वैसे कोई जा रहा है, उसे पकड़ा और कहा ये हमारा मामला लिख दो, उसने बैठ के लिख दिया। अब सिर्फ सूद को लिखने की बुनियाद पे वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज के मुताबिक लानती करार पाता है, और उसके साथ शाहिद ही वो दोनों गवाह जो सूद पे गवाह बन रहे हैं उनको भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानती करार दिया है। अब उन दोनों ने कुछ नहीं कमाना इससे, जस्ट गवाही देंगे कि फलां जगह पे हमने देखा था कि इन दो आदमियों के दरमियान ये मुआहिदा तय पाया था कि वो इतने पैसे देगा, ये इतनी देर के बाद वापस कर देगा, और ये उसको इतना सूद देगा। अब इस मामले पे जो गवाह बनने वाले लोग हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस के मुताबिक दोनों लानती बनते हैं। अब उन दोनों का तआमुन देख लें, कातिब का और गवाहों का। क्या गेट पे खड़े हुए चौकीदार का सूद के साथ जो तआवुन है वो उस लिखने वाले से कम है? क्या ये सूद की सिक्योरिटी नहीं कर रहा, ये सूद को तहफ़ फराहम नहीं कर रहा? वहाँ कातिब ने और गवाह ने कोई तहफ़ फराहम नहीं किया, इसके बावजूद वो लानती करार पाया है, तीनों वो लानती करार पाए हैं। यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड खड़ा उसको सिक्योर कर रहा है, उस पूरे निज़ाम को उसकी सिक्योरिटी है। ये सूदी पैसे जो पड़े हैं, जो सूद का कारोबार हो रहा है, ये बाहर खड़ा उसकी निगरानी कर रहा है कि कहीं कोई उसे नुकसान ना पहुँचा जाए। और अंदर बैठे वहाँ जो ऑफिशियल उनके वर्क कर रहे हैं, क्या वो कातिब के ज़ुमरे में नहीं आते? वहाँ सूदी मामले को बैठ के ये लोग लिखते नहीं हैं, इसके पैसे इतने आए, उसने इतनी किस्त दे दी, उसको इतना उधार दिया गया, फलां इतना उधार ले गया, ये कौन लिखता है? ये जाहिर है बैंक के मुलाजमीन लिखते हैं, और बैंक के मुलाजमीन ये वाले जो वहाँ बैठ के ऑफिशियल वर्क करते हैं, जो पेपर वर्क करते हैं, जो वो लिखते हैं इन मामलात को किसी भी तरह, उसमें वो कंप्यूटर पे बैठ के लिख लेते हैं, वो मैनुअली हाथ के साथ लिखते हैं, या किसी भी तरह उन मामलात को मैनेज करते हैं, वो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस में जो कातिब का लफ्ज़ है उसमें वाज़े तौर पे शरीक होते हैं। जो लोग लिख रहे हैं बैठ के, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कातिबहू पे सीधी सीधी लानत की है। तो ये लोग जितने बैंक के कारोबार में मुलव्वस हैं वो सारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान में बग़ैर किसी शक व शुबे के शामिल होते हैं। इसलिए अगर आप किसी भी तरह बैंक की मुलाजमत के साथ मुलव्वस हैं, बैंक में आप कोई भी जॉब करते हैं, आप मैनेजर या उसके ऊपर की कोई भी पोस्ट है या नीचे की जहाँ तक की कोई भी पोस्ट है, उससे इज्तनाब करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हराम माल कमाने से बचने की तौफीक अता फरमाए। अब एतराज़ ये होता है कि जो लोग ये इतने फतवे देते हैं मामला, तो उनके साथ उनके भी बैंकों के साथ हैं, तो वो बैंकों के साथ मामलात क्यों करते हैं? जो लोग कुछ लोगों के फतावा मौजूद हैं कि बैंक के साथ किसी किस्म का कोई तआवुन सिरे से होना ही नहीं चाहिए। दरअसल होना ये चाहिए कि हमें बतौर मुसलमान ये करना चाहिए कि जहां हमारी मजबूरी है बैंक के साथ तआमुल, वहां हम ऐसे गैर सूदी इदारे डेवलप करें, ऐसे गैर सूदी इदारे बनाएं जो हमारी इन सारी ज़रूरियात को पूरा करें। अगर किसी की पे आनी है उसके लिए बैंक चाहिए। अब जाहिर है कोई एक इदारा करोड़ों रुपए हर महीने उठा के नकद नहीं दे सकता, जाहिर है बैंक के ज़रिए भेजे जाएंगे, नकद में बहुत फ्रॉड हो सकता है, डाका पड़ सकता है, और बहुत से मामलात हैं जिनकी वजह से तंगी होती है। मैंने एक शहर से दूसरे शहर जाना है, मैं नकदी उठा के साथ नहीं लेके जा सकता, मैंने वो अपने पैसे बैंक में रखे हुए हैं, जहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी मैं निकलवा लूँगा, या मैंने कहीं तिजारत करनी है, मैंने पैसे भेजने हैं, किसी से लेने हैं, तो बैंक के ज़रिए मैं ये काम आसानी से कर सकता हूँ। तो हमें बतौर मुस्लिम ये चाहिए कि हम ऐसे इदारे, गैर सूदी इदारे बनाएँ जो हमारी इन तमाम ज़रूरियात को पूरा करें, और हमें इनके लिए सूदी बैंकों से तआमुल ना करना पड़े।
अगर हमारे पास ऐसे इदारे मौजूद नहीं हैं तो फिर हम इज़्तिरारन, हम मजबूरी के आलम में इन बैंकों के साथ तआमुल करते हैं। सैलरी हमारी आती है बैंकों में, या हमने कहीं पैसे भेजने हैं या किसी से मंगवाने हैं, तो इज़्तिरारन हम इनके साथ ये तआमुल करते हैं और इस पे हम इनसे कोई अर्निंग नहीं करते, इनसे हम इससे कोई पैसे नहीं कमाते। बैंक से हम पैसे कमाते हैं अपने कारोबार से, जिसका बैंक से कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये भी जितना हम बैंकों के साथ मामला करते हैं वो भी हम मजबूरी समझ के करते हैं, उसको भी सही नहीं समझते। हम ये समझते हैं कि इस पे भी हमें ऐसे इदारे हमारे पास मौजूद होने चाहिए जो गैर सूदी अंदाज में ये कारोबार करें, अपनी वो जो उनकी खिदमत बनती है, जो उनके पैसे बनते हैं, अपनी वो मजदूरी लें, हमसे पैसे लें और हमारे ये सारे मामलात गैर सूदी अंदाज में तय करें। तो यही मुतदिल सा मौक़िफ़ यही है, एक तरफ बिल्कुल इंतहा है कि बैंक के साथ किसी किस्म का तआमुल जायज़ नहीं है, उस हद तक भी हम नहीं जाते क्योंकि मुआशरे में इस वक्त मजबूरी है, पैसे की तरसील के लिए या हिफाजत के लिए आपको बैंक की ज़रूरत है। दूसरी तरफ जो ये कहते हैं कि बस ठीक है सब लोग खा रहे हैं तो तुम भी खाते रहो, ये भी गलत है। दरमियाना और मुतवस्सित मुतदिल जो मौक़िफ़ है वो यही है कि बैंकों के साथ तआमुल, इनसे अर्निंग करना किसी भी अंदाज़ में, वो आप कोई भी जॉब करके करें या इनसे सूद पे पैसे लेना या इनको सूद पे पैसे देना, ये सारी सूरतें हराम हैं। और मजबूरी के आलम में ये जो मुआमलात आपके बैंक के बग़ैर नहीं चल सकते, जो आपकी जॉब की सैलरी वहाँ पे आनी है या आपने किसी को पैसे भेजने हैं या मंगवाने हैं, तो ये मामला बैंकों के साथ किया जा सकता है। अल्लाह ताला आलम। Oh.